गाइस आजकल यूट्यूब शॉर्ट्स पे इतने सारे फेक आर्मी एकेडमी खुल गए ना, जैसे इंदौर फिजिकल एकेडमी, कमांडो एकेडमी, तो मैंने सोचा इन्हें भी थोड़ा प्यार दे ही देते हैं। अरे भाई आर्मी एकेडमी है, नौरा फतेही का डांस एकेडमी, जो सीधे यूट्यूब पे अपलोड कर रहे हो। गलती से इसके माँ बाप ने देख लिया ना तो लगाएंगे 4-5 रैप्टे। जिनकी हाइट ग्रो नहीं कर रही उनको ये एक्सरसाइज कर लिए रेगुलर कम से कम 3 से 6 महीने तक। इन भाई का कहना है जिन बंदों की हाइट नहीं बढ़ रही है उनको ये एक्सरसाइज करना, वो भी 6 महीने तक। अरे भाई पगला गए हो क्या? एक नॉर्मल ह्यूमन बॉडी की हाइट 22 साल तक बढ़ती है।